क्या हालचाल। स्वागत है आप सबका मेरे नए ब्लॉग में। तो आज के इस ब्लॉग में यार मैं आपको दिखाऊंगा कि हम कहाँ पे शॉपिंग करने के लिए जा रहे हैं और क्या शॉपिंग कर रहे हैं और कितने की शॉपिंग होगी, वो सब आपको देखने को मिलेगा इस ब्लॉग के अंदर। और घर से निकल चुके हैं, मैं हूँ और मेरे साथ है मेरे ब्रदर इन लॉ, ठीक है। और हम दोनों यहाँ से निकल चुके हैं। तो चलते हैं, पहुँचते हैं मार्केट और शॉपिंग कॉम्प्लेक्स में और देखते हैं वहाँ पे क्या क्या लेते हैं। आपको सब कुछ इस वीडियो में देखने के लिए मिलेगा, तो आप वीडियो के साथ बने रहना दोस्तों। तो दोस्तों अभी हम पहुँच चुके हैं यहाँ पे